وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحَلُلْ أُقَدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي رَبِّ زِدْنَا عِلْمًا اللَّهُمَّ رَبِّ زِدْنَا عِلْمًا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ हर किस्म दी हमदो सना किबरियाई बड़ाई और इस निज़ाम कायनात की बादशाही उस खालिक व मालिक वास्ते के जो चाहे तो एक कतरे नूं समंदर कर दे और अगर चाहे तो एक यतीम नूं पूरी इंसानियत समेत नबियां दे बरतरी अता फरमा दे जो समी उन बसीर अलीम उन खबीर कादिर कदीर और फ़ालुल्ली माजुरी दे अनगिनत ला तादाद दरूदो सलाम इमाम उल अंबिया रहमतुल्लिल आलमीन सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी ते अल्लाह ताला साढ़े वल्लों बेशुमार और ला तादा दरूदो सलाम पहुँचाए वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम रमज़ानुल मुबारक जेड़ा है एक गुजर गया है और हुण साड़ियां गल्लां ए ने कि यार रमज़ान दा पता ही नहीं चलिया दुआ ए करो कि अल्लाह जो कुछ साढ़े कोलो हो गया है कमियां कोताहियां वो अपनी रहमत नाल मुआफ़ फरमा दे और इस रमज़ान नूं साढ़े हक अंदर कबूल फरमा के जरिया ए निजात बना दे हज़रात जिवें ये रमज़ान गुजर गया है एक वक्त आएगा मेरी और तुहाड़ी जिंदगी का चंद जेड़ा निकले है एक वक्त आएगा कि ये भी गुरूब हो जाएगा मस्जिद के अंदर खुतबे होंदे रहनगे नमाज़ां पढ़न वाले पढ़ते रहनगे लेकिन असी नहीं होवांगे मस्जिद आबाद होनगियां हज़रात ए दुनिया एक दारुल अमल है
ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਹੀ ਸਿਲਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਹੋਏ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਦੌ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਰੂਫ ਰਹਿੰਦਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਕੁਛ ਸਾਥੀ ਹੋਣਗੇ, ਕੁਛ ਨੌਜਵਾਨ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਜੋ ਈਦ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸੈਰ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਕੋਈ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪੈਸੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਦੌਲਤ ਨੂੰ ਕਮਾ ਲਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ। ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਾ ਹੋਏ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਫ਼ਰ 'ਚ ਗਿਆ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਲਤ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਹੋਏਗਾ। ਉਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਜੋ ਕੁਛ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ ਹੋਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਹੀ ਜ਼ਿਲਤ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ ਅਤੇ ਵੀਰਿਓ, ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਸੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਨੇਕੀਆਂ ਵਾਲੇ, ਚੰਗੇ ਅਮਲਾਂ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਫ਼ਰ ਸਾਡਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਮੌਤ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਆ ਗਈ, ਜਿਸ ਸਵਾਰੀ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਸਵਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਫਿਰ ਅਗਰ ਪੈਸੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਏਗਾ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਮੰਗਵਾ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ, ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਪੂਰਾ ਕਰ ਜਾਂਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋਏਗੀ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਅਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਰਹਿ ਗਏ। ਮਾਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਕੋਲੋਂ ਜੁਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਬਿੰਤਾਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਬੰਦਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੀ ਦੇ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਉਹ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਹਾੜੇ ਤੇ ਵਾਸਤੇ ਪਾਈ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨੇਕੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਵਾਰੀ ਅੰਦਰ ਸਵਾਰ ਹੋਈਏ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣਾ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ, ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਹੀ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਖੋਲ ਖੋਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਮਸਰੂਫ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਜਿਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਤਗੋ ਦੌ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਆ ਜਾਣ। ਇੰਜ ਅਸੀਂ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਰੂਫ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ ਹੀ ਇਸ ਜਹਾਨ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ, ਦੁਨੀਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਦੁਨੀਆ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਨਹੀਂ ਕਰਕੇ ਗਈ। ਆ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਨਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਅੰਦਰ ਮਸਰੂਫ ਹਾਂ,
ਉਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਿੱਤੀ। 11ਵਾਂ ਪਾਰ ਹੈ ਔਰ ਸੂਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਸੂਰਹ ਯੂਨਸ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਸੁਣੋ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਸੁਣੋ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪਾਕ ਕਿਤਾਬ ਨੇ ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਐ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿਓ, ਇਨਮਾ ਮਸਲੁਲ ਹਯਾਤੀ ਦੁਨੀਆ ਕਮਾ ਇਨ ਅਨਜ਼ਲਨਾਹੁ ਮਿਨਸ ਸਮਾਈ ਫਖਤਲਤ ਬਿਹੀ ਨਬਾਤੁਲ ਅਰਜ਼ ਮਿਮਾ ਯਾਕੁਲੁ النَّاسُ وَالْأَنْعَامُ حَتَّى إِذَا أَخَذَتِ الْأَرْضُ زُخْرُفَهَا وَزَيَّنَتْ وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا أَتَاهَا أَمْرُنَا لَيْلًا أَوْ نَهَارًا فَجَعَلْنَاهَا حَصِيدًا كَأَن لَّمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ كَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ ਤਰਜਮਾ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਸਲੁਲ ਹਯਾਤੀ ਦੁਨੀਆ, ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਇੰਜ ਜੇ ਕਮਾ ਇਨ ਅਨਜ਼ਲਨਾਹੁ ਮਿਨਸ ਸਮਾਈ, ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਨੂੰ ਨਾਜ਼ਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ, ਫਖਤ ਨਬਾਤੁਲ ਅਰਜ਼ੀਮ, ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਆਪਣੇ ਨਬਾਤਾਤ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਤੇ ਜਨਾਬ ਖਜੂਰਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਗਾਂ ਅੰਦਰ, ਕਿਤੇ ਸਬਜ਼ਾਂ ਲੱਗਣ ਡੇ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਕਿਤੇ ਚਾਰਾ ਲੱਗਣ ਡੇ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ। ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾਕੁਲੁਨਾਸੁ ਵਲ ਅਨਆਮ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਖਾਂਦਾ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਜ਼ਾ ਅਖਜ਼ਤਿਲ ਅਰਜ਼ੁ ਜ਼ੁਖਰੁਫਾ, ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਜਦੋਂ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੰਜਾਨ ਹੋ ਜਾਇਆ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ ਨਾ, ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਜ਼ਈਆਨਾ ਤਵਜ਼ਨਾ ਅਹਲੁਹਾਮ ਅਨਹੁਮ ਕਾਦਰੂਨਾ ਅਲੈਹਾਮ, ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਨੂੰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਆਂਦਾ ਫਸਲ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਦਫਾ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਾਂਗਾ। ਕੋਈ ਆਂਦਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਕੋਈ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਮਕਾਨ ਬਣਾਵਾਂਗਾ, ਕੋਈ ਆਂਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਉਹ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਦਰਤ ਪਾ ਲਈ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਸਰਸਬਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੇ ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਰੱਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਤਾ ਅਮਰੁਨਾ ਲੈਲਨ ਔ ਨਹਾਰਨ, ਦਿਨ ਦੇ ਉਜਾਲੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਮੇਰੇ ਹੁਕਮ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ਾਬ ਆ ਜਾਂਦਾ,
فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس اللہ فرماندے نے اینج زمین ہو جاندی ہے اور جے میں بالکل ایتھے کوئی چیز ہی موجود نہیں جے میں زمین تے کدی کچھ اگیا ہی نہیں اللہ ذوالجلال فرماندے نے کذالک نفصل الآیات لقوم یتفکرون اللہ اپنیاں ایتاں نوں صاف صاف بیان کر دیندے نے جڑے غور کردے نے جڑے فکراں کردے نے نا اللہ نے کھول کھول اپنیاں ایتاں نوں بیان کر دیتا ہے تے ساتھیو ویکھیا نہیں اور رمضان دی اندر ہی چند دن پہلے آ فصلاں والے بڑے خوشحال سی کہن لگے جی گندم اینج دی ہے تے زمیندار دیاں جہو جیاں امیداں ہوندیاں نے یہ تے اوہو ہی جان دے او دے نال کیسی وابستگی رکھ دے تے اچانک ہی اللہ نے بارش نازل کر دیتی او پکی ہوئی کھیتی ساری دی ساری تباہ ہو گئی کوئی رو رہے تے کوئی کرلا رہے ہیں آئی تیری میری زندگی دی مثال جیڑی آج جیس دنیا نو اسی بنان اندر مصروف تے سار گرم جیس دنیا نو اسی جوڑن دی اندر لگے ہوئے ہیں اجے چھوٹا جی ہے تے دنیا کمام دیا چکران چھ پہ گئے ہیں اللہ ذوالجلال فرماندے نے بندے تیریاں کھیتیاں پکیاں ہونگیاں تے اچانک میرے پیغام جدو آگے اچانک جدو میرا آرڈر آگے اچانک جدو میرا حکم آگے اللہ فرماندے نے کل نفس ذائقۃ الموت اچانک جدو میرے فیصلے آگے تیریاں کھیتیاں پکیاں دیاں پکیاں رہ جانگیاں اور تیرے پھل پکے نے کھانے نصیب ہون یا نہ ہون اے تے او دیاں مرضیاں نے اور تسی ویکھیا تے ہوئے گا نا ایک باپ اپنے بچے نو بڑا سونا جوان کر دے او دیاں تربیتاں اچھی طرح کر دے او نو کھان پینو دین دے او دے رین سین دا خیال کری جان دے آن دے میرا لخت جگر جدو جوان ہوئے گا تے میرا دستو بازو بنے گا انو پروفیسر بنا رہے ہیں انو جناب ڈاکٹر بنا رہے ہیں انو انجینئر بنا رہے ہیں انو دنیا دا بہترین تو بہترین انسان بنا رہے ہیں اچانک بیٹا جوان ہوں دے تے رحمان دے پیغام آ جام دے نے او جیڑا بابا زمین تے پیر نہیں سی رکھدا ہندم او دیاں کمران ٹوٹ جام دیاں نے او وچارے دی کھیتی تباہ ہو جام دیئے او یارا جیڑیاں کھیتیاں نے اینا دے پھل کھانے رب نصیب کرے یا نہ کرے اے مرضیاں میرے مالک دیاں نے پر دعا کرو اللہ جنہ نو دیتے نے اللہ انہ دیاں خوشیاں ویکھنیاں بھی نصیب فرمائے وگرنا اے زندگی اور ساتھیو آج جس زندگی تے اسی مان کر کے بیٹھے ہیں کہ جناب اسی اینچ کے جیوی ہمیشہ ہی ایتھے رہنے اور یار ایتھے کوئی ہمیشہ رہن واسطے نہیں آیا اور تو پیا ہوئے گا تو اپنی کروٹ بھی نہیں چینج کر سکے گا تو لیٹیا ہوئے گا اپنی کروٹ بھی نہیں تو لے سکے گا اور مولانا نے بڑی پیاری گل کی تھی فرمان دے نے ایک دن ساواں والی ڈور ٹوٹ جاوے اوے ایک دن ساواں والی ڈور ٹوٹ جاوے گی
ਸੀਂ ਫਿਰ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇਗੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾਨ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਸੀਂ ਬੜਾ ਤਕੱਬਰ ਤੇ ਗਰੂਰ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਓਏ ਇੰਜ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਪਰ ਸਾਥੀਓ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਤੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰਦਾ ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਬੇਵਫਾਈਆਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਬੇਵਫਾਈਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਲਿਹਾਜ਼ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕਰਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਮਕਸਦ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਤੇ ਥੋੜਾ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਆ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆ ਥੋੜਾ ਅਰਸਾ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਸਲਾਬ ਆਇਆ ਥੋੜਾ ਅਰਸਾ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦਾ ਇੱਕ ਅਜ਼ਾਬ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੇ ਆਇਆ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵਿਚਾਰੇ ਰੋਣ ਡੈ ਨੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਰਕ ਹੋਣ ਡੈ ਨੇ ਪਾਣੀਆਂ ਚ ਡੁੱਬਦੇ ਜਾਣ ਡੈ ਨੇ ਤੇ ਇੱਧਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਟੈਂਟ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਮਾਨ ਨੂੰ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਕਰਕੇ ਵੇਚਣ ਡੈ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸੀਜ਼ਨ ਦੇ ਦਿਨ ਨੇ ਹੋਣੀ ਤੇ ਕਮਾਉਣ ਤੇ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇ ਨੇ ਹੋਣੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਪੈਸਿਆਂ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਈਏ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਰੁਪਏ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜ ਸੱਤ ਗੁਣਾ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਕਰਕੇ ਵੇਚੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਣਦਾ ਨਾ ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਥੀਓ ਜੋ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੀਜ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉਹ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਾਸਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਗੰਦਮ ਨੂੰ ਬੀਜਿਆ ਹੋਵੇ ਆਖੇ ਮੈਂ ਕਪਾਸ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਕਾਸ਼ਤ ਕਰਾਂਗਾ ਇਹ ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਖੇ ਮੈਂ ਅਨਾਰਾਂ ਦਾ ਫਲ ਬੀਜਿਆ ਇੱਥੇ ਦਰਖਤ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸੇਬ ਲੱਗ ਜਾਮ ਨਾ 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 ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਸਮੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਇਹਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਦੋ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਅਕਾਰਬ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇਹਦਾ ਸਮਾਨ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਤੀਸਰਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਅਮਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਛੋੜ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਮਾਲ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਚਾਰ ਪਾਈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਖਾਲੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਵਾਪਸ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਕੱਲਾ ਹੀ ਕਬਰ ਦੀ ਅੰਦਰ ਲੇਟਿਆ ਇਹਦੇ ਅਮਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨੇ ਚੰਗੇ ਨੇ ਤੇ ਤਦ ਵੀ ਨਾਲ ਨੇ ਬੁਰੇ ਨੇ ਤੇ ਤਦ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਤਦ ਵੀ ਨਾਲ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਤੇ ਤਦ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨੇ ਉਹ ਯਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੇਲਾ ਆ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਾਵਾਂ ਵਾਲੀ ਡੋਰ ਟੁੱਟ ਜਾਵੇਗੀ ਫਿਰ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇਗੀ ਹੋ ਕੇ ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਬੂਆ ਫਿਰ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਟੋਨਾ ਏ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰੋਣਾ ਏ ਰੋਣਗੇ ਤੇ ਸਾਰੇ
रोनगे पर कोई इन्नी जुर्रत नहीं करेगा कि यार मेरा दोस्त है असी कठे जीन मरन दे वादे कीते ने मैनू भी ये दे नाल ये दी कबर अंदर पा दवो रोनगे ते सारे ही ना पर रोनगे भी ते अपनिया लोड़ां नू रोनगे कोई आखेगा जनाब मेरा ऐ कम करदा सी कोई आंदा है जनाब मेरे इस कम आया करदा सी कोई आंदा मेरिया ऐ जरूरतां पूरियां करदा सी हर बंदा अपनिया अपनिया लोड़ां नू रो रहा हुंदा और साथियो है जड़ी दुनिया जिदे नाल असी दिल लगा के बैठ चुके हम जिदे नाल असी वफावां पा लईयां ने मौला फरमांदे ने अज सज्जन साथी बेली अज सज्जन साथी बेली और तू छड़ी जाना है जिदे विच वसदा सी हवेली छड़ी जाना है पता नहीं नाल साडे अगे की होना है उस वेले कर तेनू रख भी नहीं सकना किन्ना भी तू बैठे आखर मिट्टी थले वसना और यार जो मर्जी कर लईए असी आखर असी इतो जाना ही जाना जिन्नी मर्जी असी दुनिया कमा लईए जिन्ना मर्जी असी दौलतां नू हासिल कर लईए जिन्ना मर्जी असी इस दुनिया दे नाल मुहब्बतां कर लईए जिन्ना मर्जी असी प्यार इस दुनिया दे नाल पा लईए ऐ जेड़ी दुनिया ना सोनिया किसे दी बनदी है ते ना किसे दी बनेगी जेदे वास्ते असी अपना दीन तबाह करन दे हम जेदे वास्ते असी अल्लाह दियां मुखालफतां करन दे हम जेदे वास्ते असी अपने प्यारे पैगंबर अलैहि सलातो व सलाम दियां ना फरमानियां करन दे हम जेदे वास्ते असी अल्लाह दियां मुखालफतां मूल लै रहे हम जेदे वास्ते असी अपने पैगंबर दियां कदम कदम ते ना फरमानियां करदे जा रहे हम और सोनियो इंज दे हालात ने साडे दीन वास्ते ते साडे कोल टाइम नहीं बार बहना होवे ना बार दियां मजलसां दे अंदर ते बंदा आंदा यार फारग सी चलो को दो चार पांच मिनट दस मिनट घंटा इत्थे बसर कर लईए और यार मैं फारग सी मैं सोचिया तुहाडे कोल बह जावां मस्जिद च बहना होवे इंसान ने एक मिनट गुजारना भी मुश्किल हुंदा है और बल्कि तुसी आप भी जानते हो बहुत अच्छी तरह और मस्जिद के अंदर इमाम कोलो नमाज दे टाइम दे ऊपर एक मिनट भी ऊपर चला जाए हर बंदा घड़ियां दी तरफ वेख रहा हुंदा है उठो जी टाइम हो गया टाइम नहीं साडे कोल हुंदा अगर होर भी मजीद तुसी समझना होए और यार एक पासे मस्जिद जनाजगाह दे अंदर पई होए इमाम साहब ऐसे मौके ते समझदे कि यार लोगां दे दिल अंदर खौफ ए खुदा होएगा मस्जिद नू वेख के लोग आखणगे कि असी भी एक वेला आउणा चाहुंदे अगर कोई नसीहत शुरू कर देंदे लोकी आंदे ने जी जल्दी करो साडे कोल टाइम नहीं असी ते अपना फलां काम छड्ड के आए हां और साडे वास्ते ते उदों किसे कोल टाइम नहीं निकलना भावे कोई बहुत बड़ा खतीब होए कोई बहुत बड़ा कारी साहब होए भावे कोई दुनियादार बंदा होए कोई MNA MPA नाजम होए SSP SHO होए और कोई भी दुनिया का इंसान होए और जदों दुनिया तो चला जांदे और लोगों सारे मैयत बन जांदे ने अपने आप नू सदान वाला भी मैयत है वडेरा ते चौधरी सदान वाला भी मैयत बन जांदे ते कोई नहीं किसे दा लिहाज रखदा अपनिया लोड़ां वास्ते हर कोई नसी फिरदा ओए आ जेड़ी दुनिया जेदे अंदर असी दिल लगा के बैठ चुके हम जेदे अंदर आके असी अपने रब नू भुला बैठे हम मेरे आका फरमांदे ने अ दुनिया सी जुनुल मोमिन
वजन तो काफिर आ जड़ी दुनिया मोमन वास्ते कैद खाना है ते जड़ी दुनिया काफर वास्ते जन्नत है। और यार बंदा कैद वो बंद दे अंदर होवे ना ओनू लख वार सहूलत दवो तुसी ओदे खान पीन दा हजार वार ख्याल रखो ओदी कोशिश कोई हुंदी है केड़ा वेला होवे मैं जेल विचों बाहर चला जावां केड़ा वेला होवे मेरी कैद खत्म हो जावे। आई ते सोनिया मेरी तेरी दुनिया इसे वास्ते ते मेरे आका फरमांदे ने कौन फी दुनिया का अन्ना का गरीब औ आबेरो सभी फरमांदे ने दुनिया च इंज रवो के जिवें कोई गरीब रहा कर दे इंज रवो जिवें कोई मुसाफर रहा कर दे इंज जिंदगी गुजारो जिवें कोई सफर करन वाला जिंदगी गुजार दे। पर यार साडे मकाना नू वेख के नहीं असी कह सकते कि जनाब सानू भी मौत याद होएगी अपने महल्या नू वेख के असी नहीं कह सकते के सानू याद है कि असी रब दे सामने जाने और नहीं असी कह सकते कि एक वेला आने असी रहमान दे सामने चले जाने इंज रह के इजहार कर रहे हैं और जिवें हमेशा ही असी इत्थे रहने इंज साडिया रवैया तो जाहर हो रहे हैं कि जिवें हमेशगी वाली जिंदगी लैके आए हैं। कोई लड़ रहे है ते कोई झगड़ रहे हैं कोई खून रेसियां कर रहे हैं परा परा दे दस्तो गिरे बान हो रहे हैं। और यार बाप बेटे नाल लड़ाइयां कर रहे हैं बेटा बाप दा गिरे बान पकड़ रहे हैं नहीं असी कह सकते कि सानू मौत याद है। ते मौला फरमांदे ने रंग बहल बनावन अहमक और रंग महल बनावन अहमक ते खर्चन माल रबाना आई मौत सब छोड़ इलाका और करन कबरी ठिकाना ते दुनिया नाल मुहब्बत कूड़ी ते दुनिया ही चार दिहाड़े ए नाल किसे दे रही ना रैसी ते दुनिया ही दीन बेगाड़े ना किसे ना रही है ना इस दुनिया ने रहना है। यार वेखो ना हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हुम कैसे अजीम इंसान ने और जिन्ना दा रुतबा नबियां दे बाद ना दुनिया ते सब तो अफजल है ओ नबी दा सहाबी है। आ फरमांदे ने मैं सारिया दे एहसान दे बदले दे दिते ने अबू बकर दा एहसान रब ही झुकाएगा कयामत वाले दिन। ओ अजीम इंसान ते हजरत अबू बकर दा आखरी वेला आया ते आप ना मां जी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा नू कहन लगे आयशा देखना घर दे अंदर कोई कपड़े मौजूद ने आयशा वेख घर दे हालात कैसे ने ते मां जी आयशा सिद्दीका ने हालात दसे ते आ फरमांदे ने आयशा ऐ जेरे मेरे जिस्म ते कपड़े ने मेनू कफन भी देना ते इन्ना पुरानिया कपड़िया दे अंदर ही दे देना नवे कपड़े ते जिंदा लोगों दे काम आ जाणगे। आयशा मेनू कफन देना ते
मेनू पुरानिया चादर दे अंदर ही दे देना, मेनू पाटिया चादर दे अंदर ही दे देना। यार कैसी जिंदगी बसर करने वाले इंसान ने, हजरत उमर जदो अमीर उल मोमिनीन बन गए, अल्लाह दे प्यारे पैगंबर अली सलाम दे सहाबी ने जनाबे उमर को बारो लोग मिलन वास्ते आया घर दे अजीम बादशाह कोल, बड़े बड़े लोग मुल्कां दे मिलन आया घर दे, बड़े बड़े नाजम लोग जनाबे उमर नू मिलन आंदे, ते हजरत उमर दे कपड़ियां नू कुछ पैवंद लगे ने, ते एक दिन हजरत हफ्सा दे कोल सहाबी आ गए, कहन लगे तुहाडे बाबा जान ने असी ते उन्हां दे सामने गल नहीं कर सकते, साड़ी दरखास्त है तुहाडे अगे अपने बाबा नू कह दवो कि जदों लोग आया करन अपने कपड़े तब्दील करके उन्हां कोल आया करो, असी उन्हां वास्ते एक बेहतरीन लिबास बना देने, एक सोना लिबास असी उन्हां वास्ते बना देने। माँ जी कहन लगी मैं अपने बाबा नाल गल नहीं कर सकती। इन्हां सहाबियां ने हजरत आयशा सामने दरखास्त रख दी थी, आप नूं कहन लगे जी ए मसला, हजरत उमर कोल बादशाह आउंदे ने, बड़े बड़े मुल्कां दे लोग आके मुलाकात करदे ने, ते साडा मशवरा ए जे तुसी आखो ना उन्हां नूं के जनाबे उमर कपड़े चेंज करिया करो, तब्दील कर लिया करो। ते माँ जी आयशा ने हजरत हफ्सा नूं नाल लिया, ते दोवें ही मेरे मुस्तफा दे सहाबी दी खिदमत अंदर आ गए ने। ते माँ जी आयशा कहन लगियां ए अमीर उल मोमिनीन जी, तुसी जानदे हो लोग मिलन आउंदे ने, तुसी जानदे हो कि तुहाडे कोल बादशाह आउंदे ने, ते नबी दे साथी कह रहे ने असी कपड़े बनवा देने, तुसी ओ तब्दील कर लिया करो, उन्हां नाल सोने कपड़े पा के मिलिया करो। और यार साढ़े 22 लाख मुरब्बा मील ते हुक्मरानियां करन वाला शहजादा, इन्नी वसी अरीस हुकूमत करन वाला नबी दा सहाबी, माँ जी आयशा दी गल सुनी ना ते फरमान लगे आयशा ओ वेला भुल गई है जदो मैं नबी दे घर आया, मेरे प्यारे पैगंबर ने इंज चटाई ते लेटे हुए ने, मेरे नबी दी कमर तो कपड़ा हटिया ते चटाई दे दाग जड़े ने, निशान मेरे महबूब दी कमर मुबारक ते पै गए ने। आयशा ओ वेले भुल गई है जदो मैं अपने महबूब दे घर वेखिया, खान वास्ते थोड़िया जिया चीजा मौजूद ने, अल्लाह दे पाक पैगंबर लेटे सी, मेरिया नजर जदों पै गई मैं अपने महबूब नू अरज कर दिता, अल्लाह दे पाक नबी जी तुसी अल्लाह दे नबी हो, तुहानू अल्लाह ने खातम नबीयीन बना दिता है। आका सोने कैसरो किसरा जड़े ने ओ ते अल्लाह दे दुश्मन ने, अल्लाह दे नबी जी तुसी हुक्म करो ना तुहाडे वास्ते नरम नरम बिस्तर बना दईए, तुसी हुक्म करो ना असी तुहाडे वास्ते बेहतरीन बिस्तर बना दईए। आयशा मेरे महबूब ने फरमाया मैं ते दुनिया सीर न कोई, ते हजरत आँख सुनाया और दुनिया रैन मिसाल है एवें जिवें राह विच रुख दा साया, ते साए हेठ लवे दम राही ते होवे फेर रवाना, कारण कद कोई आकिल ते तलब करे समियाना।
बादशाह मेरे महबूब ने फरमाया कुन फी दुनिया का अन्ना का गरीब औ आबिरो सभी फरमांदे ने दुनिया ते इंज रवो जिवें कोई मुसाफर जिंदगी गुजार दे इंज रवो दुनिया ते जिवें कोई सोने ओ गरीब जिंदगी गुजार दे और तुसी अच्छी तरह जानदे हो जदो बंदा सफर करदे कदी नहीं सफर दे दौरान बंदा मकान बारे सोचदा कदी दुकान बारे बनान बारे नहीं सोचिया करदा ए नहीं आंदा कि मैं इत्थे ही मकान बना के रहना शुरू कर दवां ए होई मेरी तेरी जिंदगी दी मिसाल ए होई मेरी तेरी जिंदगी दी कैफियत असी सोने इत्थे सफर करन दे आं इत्थे असी मकान बनान बारे ते नहीं सोचन वास्ते आए इत्थे ते असी बिल्डिंगां दे बारे सोचन वास्ते नहीं आए और साडियां बिल्डिंगां उत्थे ने अल्लाह करे के रब सानू जन्नत अता फरमा दे अल्लाह दुनिया दे भी खुले घर दे जिन्ना दे कोल नहीं जदों कबरां च जान ते ओ भी खुले घर सानू अता फरमा कल जदों जन्नत च भेजे अल्लाह सानू जन्नत दे महल भी खुले अता फरमाई और यार है जेड़ी दुनिया दुनिया जेते अंदर असी आके अपना दिल लगा के बैठे हम और आ जिस दुनिया दी अंदर असी आके अपना वक्त जाया कर रहे हम और साढ़े कोल टाइम ही नहीं कि असी अपने रब दे नाल लौ लगा लईए आते हुण रमजान है ना जिवें रमजान गुजरेगा मस्जिदां वीरान हो जाएगी हम बाजार आबाद हो जाएंगे और मस्जिदां वीरान करने वालों कदी अपनी आखरत दे बारे भी सोचो अल्लाह दे नाल अपना ताल्लुक तोड़न वाले हो कदी अपने मालिक दे कोल जान बारे भी ते सोचो अपने मालिक दे नाल अपना रिश्ता तो जोड़ने वालों तोड़ने वालों कदी रहमान को दे सामने खड़े होने बारे भी ते सोचो वगरना याद रखो असी अपने रब दे सामने जाना ही जाना अज इत्थे असी जो कुछ करांगे कल नूं सानू ओह ही हासिल मिलेगा करन वास्ते और यार आ जेड़ी दुनिया है जदों ए दुनिया खत्म हो जाएगी फिर जदों बंदा रब कोल जाएगा फिर बड़ा रोएगा ते पछताएगा उन्हां अल्फाज़ां दे तस्करे भी कुरान ने फरमा दिते ने इत्थे ते बंदा अपनियां मन मर्जियां करदा रहा अपनी मर्जी नाल जिंदगी गुजारदा रहा अपने अंदाज दे नाल जिंदगी बसर करदा रहा एदा जी कीता ते नमाज पढ़ी एदा दिल कीता ते जुमे वास्ते आया एदा दिल नहीं कीता ते मस्जिद दा मुंह भी ना इन्हें वेखिया लेकिन जदों रब दे दरबार च जाएगा फिर बंदे दी हालत और कैफियत की होएगी मेरे मालिक ने उस वक्त का भी तस्करा फरमा दिता है ते गौर नाल सुनना उदो बंदे दियां हसरतां की होनगियां उदो बंदे दी चाह ते तमन्ना की होएगी इत्थे दियां हसरतां के मैं इंज कर लवां ते इंज करां मैं इधरों भी माल हासिल करां इहनू भी धोखा दे के माल हड़प करां इत्थे भी मकान ते कब्जा करां इत्थे भी पैसियां ते कब्जा कर लवां और जो दुनिया छड़ दी थी रहमान कोल चला गया हुण फिर बंदा रोन दे है कुरलान दे है ते अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने वजी आम यौमा इज़िम बी जहन्नम यौमा इज़िया तज़क्करुल इंसान व अन्ना लहु ज़िक्रा अल्लाह सानू सारिया नू बचा के रखी बंदा आंदा यकूलो या लईतनी अल्लाहुम्मा ला त
तजअलना मिनहुम। अल्लाह इन्ना लोका अंदर सानू शामिल ना करीम। अल्लाह सुल जलाल फरमांदे ने वजीयम यौमा इज़िम बिजहन्नम यौमा इज़िया तज़करुल इंसानु व अन्ना लहु ज़िक्रान यकूलो या लैतनी قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي فَيَوْمَ إِذِ اللَّهُ يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدًا وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدًا। जदों अल्लाह फरमांदे ने जहन्नम नूं लियांदा जाएगा, जहन्नम चीखा मारदी होएगी, इंसान फिर उदों नसीहतां पकड़ेगा ते आखेगा या लईतनी कदम तो लिहायाती, आखेगा हाय काश मैं इस जिंदगी दा कोई समान ही भेजिया हुंदा, आखेगा हाय काश मैं इस जिंदगी दा कोई समान अगे कीता हुंदा। अल्लाह फरमांदे ने वला यूसिकु वसाकहु अहद, अज अल्लाह दे अजाब वरगा किसे दा अजाब नहीं होएगा। ते दूसरे मुकाम ते रब फरमांदे ने इन्ना अनजरनाकुम अजाबन करीबान यौम यनजुरुल मरुम मा मत यदाहुम वायकूलुल काफिरुम या लैतनी कुंतु तुराबा। बंदा कहेगा काश किते मैं मिट्टी हुंदा, काश किते मैं मिट्टी ही होया हुंदा, ते कदी मेरे मालक ने उन्हां बद नसीबां दा इंज वी तज़करा फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने वा अम्मा मन ऊतिया किताबहु बिशिमालही फायकूलो या लैतनी लम ऊता किताबिया वलम अदरी मा हिसाबियां या लैताहा काना तिल काजियां मा अग्ना अन्नी मालियां हलका अन्नी सुल्तानियां खुजूह फगुल्लूहं सुमल जहीम सल्लूहं। अल्लाह फरमांदे ने जदों मालम खब्बे हाथ अंदर मिलन जाएगा, अल्लाह सानू सारिया नू बचा के रखी, अल्लाह सानू सज्जे हाथ अंदर अमालनामा अता फरमा। ते जदों अमालनामा खब्बे हाथ च मिल जाएगा फिर बंदा की आखेगा, अल्लाह फरमांदे ने या लैतनी लम ऊता किताबियां अंदे हाय काश के मैनू ए मिलदा ही ना, वा लम अदरी मा हिसाबियां मेरा हिसाब ही ना हुंदा, या लैता कान तिल काजियां किते मेरा फैसला मौत नाल हो जांदा, काश किते मैनू मौत ही आ जांदी। कदी आंदा काश मैं मिट्टी हुंदा, कदी आंदा काश किते मैनू मौत आ जांदी, कदी आंदा काश मैं अगे वास्ते कोई समान भेजिया हुंदा। ते अल्लाह सुल जलाल फरमांदे ने मा अगना अन्नी मालिया, जेड़ी दुनिया हासिल करदा रहे उस माले नू कोई फायदा ना दिता, मा अगना अन्नी मालिया हालांका अन्नी सुल्तानिया, एदिया सल्तनता ने भी इनू कोई फायदा ना दिता, एदिया हुक्मरानिया ने भी इनू कोई फायदा ना दिता। ते अल्लाह फरमांदे ने खुजू फड़ लवो, सत्तर हाथ लंबिया जंजीर में इनू ज
जकड़ दवो उथे कैंडे है काश मैं इंज भी कर लेंदा ते हुन की आंदा बंदा। अल्लाह फरमांदे ने वा यौमा या अज़ु ज़ालिम अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। अल्लाह सानू बचा के रखी इन्हां कोलों, अल्लाह इन्हां अंदर सानू शामिल ना फरमा। हुन की बंदा कह रहा है, अल्लाह फरमांदे ने वा यौमा या अज़ु ज़ालिम अला यदई है यकूलो या लैतनी तख़ज़्तु मा अर-रसूल सबीलां या लैतनी या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फ़ुलानन ख़लीलां। ऐ ज़ालम बंदा अपने हाथां ते दंदियां वंडदा होएगा। वयौमा याज़ु ज़ालिमु अला यदैहि ते आखेगा कि यकूलो या लैतनी तख़ज़्तु मा अर-रसूल सबीला। आखेगा हाय काश मैं किते रसूल दी तबाह कीती हुंदी या वैलता लैतनी हाय काश किते मैं फलाने नू यार ना बनाया हुंदा या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फ़ुलानन ख़लीला। आखेगा हाय काश किते मैं फलानू अपना दोस्त ही ना बनाया हुंदा, आज मैनू ऐ मौका ना वेखना नसीब हुंदा। इत्थे रब समझांदे ने दुनिया दे पिछे लगन वाले उथे दा रोना किसे काम नहीं आना। ते कदी मेरे मालिक फरमांदे ने वलौ तराम इज वुकिफू अलन्नारी फकालू या लैतना नुरद्दु वला नुकज़्ज़िबा भी आयाति रब्बिना वनकूना मिनल मोमिनीन। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। अल्लाह आंदे ने जदो जहन्नम दे उते खड़ा कर दिता जाएगा। वलौ तरा इज वुकिफू अलन्नारी जदो जहन्नम दे किनारे उते खड़ा कर दिता जाएगा ते बंदा आखेगा या लैतना नुरद्दू या लैतना नुरद्दू हाय काश मैनू रब वापस ही कल दवे, हाय काश मैनू अल्लाह दोबारा भेज दवे ते मैं हुन जाके की करांगा। वला नुकज़्ज़िबू वला नुकज़्ज़िबा भी आयाति रब्बिना मैं अपने रब दियां आयतां दा इनकार नहीं करांगा। ऐ जाकेगा बंदा मैं जाके नमाज़ां भी पढ़ांगा मैं जुमा भी टाइम नाल पढ़ांगा। हाय काश किते मैनू मेरा रब एक दफा वापस कल दवे ते अल्लाह ज़ुल जलाल फरमांदे ने जेड़ा आ गया वापस जा सकदा भावे लख वार रोवे उथे कहण दिया हाय काश मैं इंज कर लेंदा हाय काश इंज भी हो जांदा हाय काश मैं इस तरह करदा। कदी आंदा हाय काश किते मैं मर गया हुंदा हाय काश किते मैं मिट्टी बनिया हुंदा हाय इंज हुंदा ते इंज हो जांदा। और यारा जेड़ी दुनिया जेदे नाल सानू प्यार पै गए हैं जेदे नाल सानू मुहब्बत पै गई ने और साथियों जेड़े अल्लाह वाले होंदे ने जेड़े अल्लाह के समझदार बंदे ने उन्होंने ये समझ लिया कि यह दुनिया सिर्फ और सिर्फ फितने है। उन्होंने दुनिया गौर करके अंदर वेख लिया कि अच्छी तरह उन्होंने जान लिया कि दुनिया
दुनिया किसी जिंदा इंसान का शहर नहीं, दुनिया किसी जिंदा इंसान का वतन नहीं। उन्होंने अच्छी तरह समझ लिया कि यो लोग जेड़े असमझदार ने अल्लाह के नेक बंदे ने, उन्होंने ये अच्छी तरह समझ लिया दुनिया नू एक गहरा समंदर समझिए, नेक अमला नू कश्ती बना ले है उन्हां लोग ने। और साथियों इस तो पहले असी नी जाके आखिए हाय काश के अंज हुंदा, हाय काश असी पैदा ही ना होए हुंदे, हाय काश के कि तेरे अंज भी हो जांदा। इस तो पहले के सानू रोना पवे असी आज ही अपने मालिक नाल वादा करिए, अल्लाह जो हो गया सो हो गया, अल्लाह जो असी कर लिया सो कर लिया, अपनी रहमत नाल सानू मुआफ फरमा दे। आज दे बाद तेरी मुखालफत नहीं होएगी, तेरे पैगंबर दियां सुन्नतां ते असी अमल करांगे, तेरे नबी दे दसे हुए तरीके दे मुताबिक चलांगे। ओए ऐ दुनिया जेदे पिछे लग के असी झगड़न डे हां, ऐ दुनिया जिनू हासिल करन वास्ते मुसलमान एक दूसरे दा खून करन डे हां, ते मेरे मुस्तफा अली सलाम दा फरमान है ग्रामी भी सुनो, मेरे आका फरमांदे ने ऐ दुनिया अगर अल्लाह दे नज़दीक ना एक मच्छर दे पर दे बराबर भी हुंदी कोई कीमत, अल्लाह दे हां दुनिया दी वैल्यू अगर एक मच्छर दे पर दे बराबर भी हुंदी, अल्लाह काफर नूं पानी दा एक घुट भी नसीब ना कर दे। कदी मेरे आका फरमांदे ने दुनिया की है, आप फरमांदे ने एक बंदा अपनी उंगल समंदर अंदर दाखिल कर दे, जो उंगल नूं निकाल दे जिन्ना की पानी दी उंगल ना लगे। ऐ दुनिया ते सारा समंदर आखरत है, ओ समंदर नूं छड़ के ते बंदा कतरे पीछे लग गया, इन्हें अपना कतरा भी खराब कर लिया, अपना समंदर भी खराब कर लिया, अपनी दुनिया भी तबाह कर ली है, इन्हें अपनी आखरत भी तबाह कर ली है। इस वास्ते कल्ली दुनिया का ही सवाल ना करया करो, कल्ली दुनिया ही रब कोलो ना मंगया करो, जदों भी मंगया करो मेरे रब फरमांदे ने जदों बंदा मेरे कोलो दुनिया मंगदे ते दुनिया नूं दे दित्ती जांदी है, ओदा आखरत दे अंदर कोई भी हिस्सा नहीं हुंदा। ते मेरे कोलो जदों भी मंगया करो आखिया करो रब्बाना आतीना फी दुनिया हसना वा फिल आखिरती हसना वाकीना अजाब बन्ना। सवाल करया करो, दुनिया भी हसना कर दे आखरत भी सोनी कर दे, अल्लाह दुनिया भी चंगी कर दे आखरत भी चंगी फरमा दे। अल्लाह फरमांदे ने उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा गज़बू, इन्हां ही लोकां दे हिस्से अंदर है जो इन्हां ने कमाया। और यारा जेड़ी जिंदगी रब ने सानू मौका दिता होया, आ जेड़ी जिंदगी मेरे मालिक ने सानू एक गनीमत समझो, इनूं कि रब ने सानू एक मौका अता कर दिता, अल्लाह ने सानू एक बहुत अजीम महीना भी नसीब कर दिता। ते भी दुआ करो अल्लाह इस जैसे कई रमजान सानू वेखने नसीब कर दे, अल्लाह एहो जे कई रमजाना दियां बहारां सानू वेखनियां नसीब फरमा दे। ते जो कुछ होया अल्लाह इस हक ते अदा नहीं कर सके, है ते असी गुनाहगार हां लेकिन अपनी रहमत दे नाल सानू मुआफ फरमा दे। अल्लाह जो साडे कोल होया साडे वास्ते कबूल करके ते साडे वास्ते जरिया नजात बना दे। अल्लाह को दुआ है अल्लाह सानू सारे नूं अमल दी तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम